হ্যালো চলে এলাম খুব গরম কেমন গরম পড়েছে আগে বলো তো যাই হোক তো তোমাদের সাথে একটা আজকে আবার একটা ভিডিও থ্রু ভিডিও শেয়ার করছি কারণ এইটা একটু একটু পুরনো ভিডিও এটা একটু পুরোনো ভিডিও কারণ এই ঘটনাটা কিন্তু কলকাতায় ঘটেনি এই ঘটনাটা ঘটেছে দিল্লিতে দিল্লিতে ঘটেছে মানে আমাদের রাজধানীতে রাজধানীতে দিনে দুপুরে এরম একটা ঘটনা ঘটে গেছে কি ঘটনা ঘটেছে অবশ্যই তোমাদের সাথে শেয়ার করবো দাও একটু ক্যামেরা ঠিক করে হ্যাঁ কী ঘটনা ঘটেছে অবশ্যই তোমাদের সাথে শেয়ার করব তো তার আগে বলে দিই ওয়েলকাম ব্যাক টু মাই চ্যানেল মধুমিতা ধাম এন্টারটেনমেন্টের সবাইকে স্বাগত আশা করছি তোমরা সবাই খুব ভালো আছো এই গরমের মধ্যে আচ্ছা তো আগে ইন্ট্রোটা দিয়ে দিই কার ভিডিও শেয়ার করছি থামনেল বোধহয় দেখেছো তোমরা নিশু তিওয়ারি নিশু তিওয়ারি একজন হিন্দি ক্রিয়েটার আছে সে খুব ভালো খুব সুন্দর সুন্দর কন্টেন্ট ক্রিয়েট করে সিরিয়াসলি মানে আমি বহু বছর ধরে তাকে দেখছি মানে তার ধরো যত দিনের চ্যানেল ঠিক তার পরে পরেই এক দু মাস হয়তো পরপর থেকে আমি ওকে ফলো করি আবার ওকে দেখে অনেকে ওর কন্টেন্ট কপিও করে আমাদের বাংলাতে তো যাই হোক তোর কন্টেন্ট ভীষণ ইন্টারেস্টিং লাগে কিছুদিন আগে ওর ওপর একটা হঠাৎ করে একটা ঘটনা ঘটে ওর সাথে তো অবশ্যই সেই ঘটনাটা আমি তোমাদের সাথে এখানে শেয়ার করবো আসলে অনেক অনেক কথা আছে মানে অনেক কী বলতো অনেক বক্তব্য থাকে সেগুলো না খুলে বলা যায় না কারণ খুলে বলতে গেলে অনেক ভাষা প্রয়োগ করতে হয় ওই ভাষার প্রয়োগের ফলে যেটা হয় বুঝতেই পারছো কি হয় তো ভিডিওর সেটা এফেক্ট হয় तो सही जो आमी भाषा प्रयोग करबो ना तुम मन दिए देखो मेरे साथ एक ऐसी भाई हम वीडियो शूट रहे थे रोड पे ठीक है एक गाड़ी आती है स्विफ्ट ये फिर से आ गई गाड़ी वही गाड़ी है वही गाड़ी है भाई देखो तो मेरे पीछे से एक गाड़ी जा रही है स्विफ्ट वो काली काली कलर की ठीक है काले शीशे वाली ठीक है भाई ये ना हम हम लोग रोड पे खड़े होकर शूट करते हैं ये गाड़ी ना जस्ट मेरे बिल्कुल सटा के खड़ी हुई है बिल्कुल चिपका के और इसने ना जाम लगा दिया और काले शीशे थे इसकी स्विफ्ट के और इसने जाम लगा दिया बहुत ज्यादा रोड पे तो सब हॉर्न मारने लगे तो अफकोर्स हमारा शूट भी डिस्टर्ब हो गया हम रुक गए तो मैंने जस्ट इतना बोला कि भैया आपने बीच में क्यों लगा दिया आप थोड़ा साइड कर लो सब निकल जाएंगे भाई ये बंदा इतना बड़ा हवाबाज ये ऐसे खुद ही से ऐसे बदतमीजी करने लग गया कह रहा हूँ क्या क्या दिक्कत हो रही है मतलब लैंग्वेज बोली कि के दिक्कत हो रही से ये सब करा इसने और ये बंदा मतलब अपनी गाड़ी में बैठा है और हम पे हावी हो गया फिर ये आगे गया है और गाड़ी को इतनी अग्रेसिवली इतना घुमा के लाया मेरे को तो लगा भाई अगला निशाना मैं ही हूँ वो अनादर राउंड वाला ये इतने गुस्से में गाड़ी था इतना रश कर रहा था और फिर इसने दो चार चक्कर और मारे और मैंने अभी हम सुबह पहले कहीं और शूट कर रहे थे ये सेम गाड़ी वहां पे भी थी और बहुत देर तक रुकी रही गाने रहे थे इसमें ठीक है गांजा भी रहा। गांजा भी फूक रहा था ठीक है उसके बाद आ, इसके पीछे एक और गाड़ी थी स्कॉर्पियो उसके भी आ, शीशे काले थे ठीक है भाई उसमें भी चार पांच लड़के थे उन्होंने सबने ऐसे अपना गेट खोला है मेरी तरफ देखा और ऐसे थूका है जैसे एक होता नहीं कि किसी को ये दिखाना कि हम तो तुम्हारे मुंह पे थूक रहे हैं ऐसे ऐसे किया इन्होंने और उन्होंने भी ऐसे बहुत देर तक बहुत अनकंफर्टेबल फील नहीं कराते किसी को आप पब्लिक में वो वाला बिहेवियर करा रहा है भाई मैं मेरे को ऐसा ऐसा लग रहा है कि भाई किस कि फैमिली से आते हैं भाई माँ बाप क्या करते हैं घर में अपने बच्चों बच्चों पर ध्यान नहीं देते क्या मतलब मुझे ऐसा लगता है कि इन्हें कहीं से ना मुंह उठा के एक दिन के लिए गाड़ी मिल जाती है या ये किसी अपने यार दोस्त तो की गाड़ी में एक दिन आ जाते इनकी गाड़ी हाथ लगती है फिर जो इनके बदतमीजी और सुरूर जो सर पे सवार रहता है ये ये वैलिडेशन के इतने इतने भूखे भूखे हैं भाई इन्हें ये समझ में नहीं आता कि ये किसी को जब इतना अनकंफर्टेबल फील कराते हैं उसको कितना अजीब लगता होगा कि बिना गर्ल की क्या फील करना फेस करना पड़ रहा है मुझे रोड पे और भाई ये वैलिडेशन के लिए ये मर भी सकते हैं मरने के लिए भी तैयार मेरा कुछ नहीं अगर ज्यादा मेरे को मैंने अभी तो मैंने कुछ ज्यादा खास रिएक्ट करा नहीं ठीक है क्योंकि मेरे को बहुत डर लगता है ऐसी बस ठीक है बट अगर मैं जाके मेरे पास गाड़ी का नंबर है मेरे पास प्रूफ है क्योंकि हमारा शूट चालू था उस टाइम पे मैं जाकर अभी एक पुलिस कंप्लेन डाल दू यही वो लड़के हैं जो भाई तब पैरों में गड़गिड़ा रहे होंगे भीख मांगेंगे प्लीज प्लीज मत करो गलती होगी इनके माँ बाप की भीख मांगते है की बच्चे से गलती होगी बच्चे से गलती होगी भाई बच्चों के घर पे क्यों नहीं ध्यान देते अपने इन भिकारियों को गाड़ी मिलती से है वो तो सीसीटीवी कैमरे से निकाल नंबर आ गया मैंने जिन लड़कों की बात करी थी ना वो भी दोबारा आए थे ठीक है उन्होंने यहाँ पे मारपीट करी और मेरी पूरी गाड़ी भी तोड़ दी मैंने उनको कुछ भी नहीं बोला था नॉट इवन सिंगल वर्ड ठीक है वो सुबह से, मुझे थे, से. और मेरे, और मेरे को भी बहुत मेरे ऊपर दिल्ली जैसे शहर में राजधानी में दिन दहाड़क हुआ है। मेरी गलती बस इतनी है कि मैं एक यूट्यूबर हूँ और मैं अपना काम कर रही थी मैं आज वीडियो शूट कर रही थी और उसके बाद मैं एक चाय की टपरी पे रुकती हूँ चाय पीने के लिए तभी वहां पे तीन चार गाड़िया आती है स्विफ्ट स्कॉर्पियो और भी दो चार थी जिन पे काले शीशे थे और वो बदतमीजी करते हैं दिन दहाड़े ठीक है मुझे हरास करते हैं मेरे ऊपर गाड़ी चढ़ाने की कोशिश करते हैं ठीक है जिसके बाद मैं बहुत ज्यादा घबरा गई तो मैं वहां से चली गई क्योंकि मैं उनका मुकाबला नहीं कर पाऊंगी वो दस बार आते फिर मैं और मेरी टीम वहां से निकलते हैं और मेरा दोस्त अभी वहां पर गाड़ी मोड़ रहा था वो बंदा जो स्विफ्ट में बैठा हुआ था वो वहां पर आता है मेरे दोस्त को मारता है मेरी गाड़ी तोड़ता है उस पर हमला करता है मैं उन्हें नहीं जानती हूँ बिल्कुल भी शायद वो मुझे जानते हो क्योंकि मैं एक यूट्यूबर हूँ मेरा उनसे ना कोई लेना देना है पर वो सुबह से ये गाड़ियाँ मुझे सुबह से ट्रैक कर रही थी मेरे पीछे थी फिर भी मैंने इग्नोर किया ठीक है और मेरे पास भाई प्लेटफॉर्म है इसलिए मैं ये सब बोल पा रही हूँ पर उन लड़कियों का सोचो जिनके पास कुछ नहीं है ये दिन दिन दहाड़े ये लड़कियों के साथ होता है भाई डेली बेसिस पे होता है और वो मेरे पे हमला करने आए थे मेरी पूरी गाड़ी तोड़ी है अगर लो लोकल को मैं अकेली निकलती हूँ तो वो मेरे साथ क्या करेंगे मै, मैं सेफ नहीं हूँ भाई इस जगह पे जिसके पास प्लेटफॉर्म है जो अपनी आवाज उठा सकता है जिसको लोग जानते हैं जो फेमस है तो मैं बाकी लड़कियों के लिए क्या ही सोचूं यार अगर मुझे या मेरे टीम मेट में से किसी को कुछ भी होता है तो यही लड़के जिम्मेदार होंगे क्योंकि जो आज अटैक कर सकते हैं भाई क्या भरोसा कल वो क्या करेंगे अगर मैं उनको रोड पे अकेली दिखती हूँ ये लोग तो अपने नंबर प्लेट हटा देते है गा, गाड़ियों के शीशे इनके काले होते हैं वो मुझे गाड़ी में भर ले मेरे साथ कुछ गलत हो जाए तो कौन होगा इसका जिम्मेदार मुझे इस टाइम पे सिर्फ और सिर्फ दिल्ली पुलिस पर भरोसा है ठीक है क्योंकि मैं इतनी पावरफुल फैमिली से नहीं आती कि मेरे घर में सब ये करते हो गुंडागर्दी करते हो या मेरे घर में बहुत पैसा हो जो मैं इन सब में पछड़ों में पड़ूंगी मुझे दिल्ली पुलिस पे भरोसा है भाई टैग करो दिल्ली पुलिस को उन तक ये पहुंचे और कुछ हो भाई ये जो गाड़ियों के शीशे काले करा के घूमते गुंडागर्दी करते नंबर प्लेट हटाते हैं अगर आज वो मुझे उड़ा देते या मेरे साथ कुछ हो जाता तो भाई कौन जिम्मेदार होता है इससे তো দেখলে কি ঘটনা ঘটেছে আমার কথাটা হচ্ছে কী বলতো এই নিশুতি বাড়ি প্রায় তিন তিন মিলিয়ন ফলোয়ার্স আছে প্রায় তো তোমরা অনেকে হয়তো ফলো করো আবার অনেকে করো না যারা করো না তারা আমি বলবো তারা দেখো তার চ্যানেল ভালো লাগবে এন্টারটেনিং আর সব থেকে বড় কথা হচ্ছে এত বড় একজন ক্রিয়েটার তার সাথে যদি এরকম ঘটনা ঘটে আর তার কাছে তো প্ল্যাটফর্ম আছে সে নিজেও বলল যে আমার তো প্ল্যাটফর্ম আছে আমার বলার জায়গা আছে কিন্তু যাদের যাদের সাথে এমনও ঘটনা ঘটে তাদের কোনো প্ল্যাটফর্ম নেই তারা বলতে পারে না কিন্তু হ্যাঁ এটা থ্যাংকস টু ফেসবুক এখন ফেসবুক সবাই অ্যাক্সেস করে হয়তো সবার ইউটিউবে চ্যানেল নেই তবে ফেসবুক অনেকেই ম্যাক্সিমাম লোকজন ফেসবুক অ্যাক্সেস করে তো তারা আমার মনে হয় তাদের মনের কথা বা রকম প্রবলেম হলে তারা ফেসবুকে অবশ্যই শেয়ার করতে পারবে তাই তো তো যাই হোক তো আজকে ভিডিওটা এইটাই ছিল এবার তোমরা হয়তো ভাবছ যে আমার নিজস্ব কোনো কন্টেন্ট নেই সেই জন্য হয়তো যেই সব ভিডিওগুলো আমি পাই সেইগুলো দিয়ে ভিডিও করি আগে না আমি সবসময় প্রমাণ দিয়ে কাজ করতে ভালোবাসি কারণ আমি আজকে এটা হয়তো গল্পের ছলেও বলতাম যে জানো এই ঘটনা এই হয়েছে সেই হয়েছে হ্যান হয়েছে ত্যান হয়েছে আমার মনে হয় না তোমরা খুব একটা ইন্টারেস্ট নিয়ে দেখতে ভিডিওটা কারণ ঘটনাটা যার সাথে ঘটে আর সে যখন ভিডিওটা করেছে সে যখন সোশ্যাল মিডিয়া আপলোড করেছে আমার মনে হলো সেটা তোমাদের সাথে একবার শেয়ার করে দিই তো আমার মনে হয় না যে এটা এমন কোনো ব্যাপার যে এটা আমি কারোর সাথে শেয়ার করতে পারবো না তো আমার মনে হয় যে আমার যারা বন্ধু আছে আমার যারা ভিডিও দেখতে পছন্দ করে আমার মনে হলো তাদের সাথে আমি এই ভিডিওটা একবার শেয়ার করে দিই যে কতটা মানে দিনে দুপুরে কিরকম ঘটনা ঘটতে পারে মানে আজকে ডেলিতে হয়েছে এমনটা নয় কলকাতায় হবে না কলকাতাতেও কিন্তু হয়তো হয় খবর পাই না অনেক খবর তো চাপা পড়ে যায় তো প্রচুর কথাতেই আসি যে যাদের প্ল্যাটফর্ম থাকে আমার মনে হয় তারা খুব বলতে পারে তো আমার মনে হয় যে এটা প্ল্যাটফর্ম থাকা বা না থাকা থেকেও বড় কথা আমার মনে হয় যে যখন যার সাথে ঘটনাটা ঘটছে আমি আগেও বলেছি সঙ্গে সঙ্গে সেটাকে প্রোটেস্ট কর যাতে এই ঘটনা তোমরা যদি একবার আমি যদি আমার সাথে যদি কোনো আমি বহুবার এরকম হয়েছে যে আমার সঙ্গে মেট্রোতে বাসে ট্রেনে ট্রামে আমি হয়েছিল তো তখন আমি ভিডিও করতাম না তো আমি হয়তো এখনও সেই ভিডিও করতে পারবো না তবে হয় হয়তো যে ওই ঘটনাগুলো শেয়ার করতে পারতাম পরে তো আমি সঙ্গে সঙ্গে প্রোটেস্ট করেছি সঙ্গে সঙ্গে আমি আমার মতন করে প্রোটেস্ট করেছি আর আমি চাই তোমরাও তোমাদের মতন করে প্রোটেস্ট করো অন্যায় সহ্য করবে না অন্যায়কে মাথা পেতে মানে অন্যায়ের কাছে মাথা তোমরা নো মানে পেতো না মানে নুয়ে দিও না এটাই হচ্ছে কথা তো যাই হোক বেশি বকবাক করবো না তো চলো আজকের ভিডিওটা এখানেই শেষ করছি দ্যাটস ইট ফর টুডে তোমরা সবাই সবাই খুব ভালো থেকো সুস্থ থেকো সবাই সবাই ভালো রেখো আর হ্যাঁ আমার চ্যানেলে যারা প্রথমবার শিশু যদি কিছু ভালো লেগে থাকে তাহলে অবশ্যই কী করতে হবে নোটিফিকেশান পাশে যে বেল্যাঙ্গারটা চলে টুম করে বাজিয়ে দেবে আমার পরিবারে চলে আসবে যাতে নতুন করে যখনই কোনো ভিডিও পোস্ট করি তোমাদের কাছে নোটিফিকেশান চলে যায় আর অসংখ্য ধন্যবাদ এতক্ষণ ধরে আমার এই ভিডিওটা দেখার জন্য তো চলো আবার দেখা হবে নতুন একটা দিনে নতুন একটা ভিডিওর সাথে ততক্ষণের জন্য তোমরা কিন্তু সবাই খুব ভালো থেকো সুস্থ থেকো আর কি চোখ কান খোলা রেখো আর কোনো রকম অন্যায়ের সাথে আপোষ করো না চলো ভালো থেকো সবাই টাটা